Students, today we will do English dictation. Sound of vowel A. DICTATION. Dictation. लिखो नंबर 1 पे। पहले पी वाली करेंगे हम। कैप सी डॉट्स लगा के सी बनाओ। CAP कैप CAP कैप। 2 फिंगर डिस्टेंस। आगे लिखो मैप। डॉट्स लगा के M बनाओ पहले। MA को गोल करो। P ऊपर जाओ। MAP मैप। 2 फिंगर डिस्टेंस ऐसे लेंगे। 2 फिंगर डिस्टेंस। आगे लिखो टैप। डॉट्स लगा के T बनाओ पहले। TAP टैप। T को पकड़ के A बनाओ। A को यहाँ से गोल करो। गोल करके ऊपर जाओ और P बनाओ। TAP टैप। नंबर 3 लैप। डॉट्स लगा के L बनाओ। LAP लैप। आगे लिखो मैप के नीचे लिखेंगे गैप। GAP गैप। GAP गैप। आगे लिखो सैप। SAP सैप सैप। SAP सैप। नंबर 2 था ये। नंबर 2 था। नंबर 3 पे लिखेंगे अब हम। नंबर 3 पे लिखो बैट। डॉट्स लगा के B बनाओ। T वाले लिखेंगे अब BAT। एक को गोल करो और ऊपर जाओ। BAT बैट। रैट R डॉट्स लगा के R बनाओ। RAT रैट। हैट डॉट्स लगा के H बनाओ। HA को गोल करो और इसको गोल करके ऊपर जाओ। T बना दो। T को काटो। T को गोल करके HAT हैट। नंबर 4 पे हम लिखेंगे कैट। डॉट्स लगा के C बनाओ। CAT कैट कैट। मैट डॉट्स लगा के M बनाओ। MAT मैट मैट। आगे हैट के नीचे लिखेंगे डॉट्स लगा के सेट। SAT सेट सेट। SAT सेट। नंबर 5 पे हम लिखेंगे N वाले। डॉट्स लगा के P बनाओ। P को पकड़ के A बनाओ। A को गोल करो और इसको गोल करके N की ऐसे 1 2 2 लाइनें लगा के गोल कर देंगे। PAN पैन। रैन RA को गोल करो N रैन रैन। आगे लिखो कैन। C डॉट्स लगा के A को गोल करो N CAN कैन। अब आगे डॉट्स लगा के E बनाओ। 2 फिंगर डिस्टेंस। एक लाइन में 4 बनाएंगे ऐसे गोल करके E डॉट्स लगाओ। डॉट से डॉट मिलाओ और इसको ऐसे E बनाओ। E फॉर एलिफेंट। E एक के नीचे एक लिखेंगे। E फॉर एलिफेंट। E फॉर एलिफेंट। E फॉर एलिफेंट।